गुजरात के जूनागढ़ जिले से एक हैरान कर देने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। खंभालिया गांव में आयोजित श्रीमद् भागवत सप्ताह ज्ञान यज्ञ कार्यक्रम के दौरान प्रसिद्ध भजन गायक कविराज जिग्नेश के डेरो प्रदर्शन पर लोगों ने जमकर पैसों की बारिश की। बताया जा रहा है कि कार्यक्रम में बोरी और थैलों भरकर करोड़ों रुपए बरसाए गए। वीडियो में मंच के आसपास नोटों का ढेर नजर आ रहा है, जिसे देखकर हर कोई दंग रह गया। यह आयोजन अब सोशल मीडिया पर चर्चा का बड़ा विषय बना हुआ है। क्या धार्मिक आयोजनों में इस तरह पैसों की बारिश सही है? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज के लिए सब्सक्राइब करें और फॉलो माय अकाउंट।